चलो देखते हैं कौन अचार बनाता है। वाह, कितना अच्छा मैंने फ्राई बना दिया। अब मैं इसे आराम से खाऊंगा। अरे वाह, कितना अच्छा मैं आलू का चिप्स बना दिया। मैं इसे आराम से खाऊंगा। मुझे लगता है यही अचार बनाएगा, लेकिन उसे देखने से पहले बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी परीक्षा में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, लेकिन मेरा भी एक काम करना होगा तुम्हें। इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे दोस्तों को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिखना। और ये क्या है? ये तो सच में अचार बना दिया मिर्चा का। कितना स्वादिष्ट है।